आप देख रहे हैं A to Z सर्विस स्क्रू ड्राइवर की सहायता से। ये लॉक है, ऊपर की ओर पुश कीजिएगा, ये आराम से खुल जाता है। और उसके अंदर एक अभी स्क्रू लगा हुआ है, वो खोलने के बाद ऊपर की ओर पुश कीजिएगा, आराम से लॉक खुल जाएगा, ऊपर की ओर आ जाएगा और साफ़ कर सकते हैं आराम से।